रहना हमने चाणक्य से सीखा है, उस बिहार के वासी हैं हम। संविधान को एक झटके में याद करके फिर से दोबारा लिखवा देना हमने राजेंद्र प्रसाद से सीखा है, हम उस बिहार के वासी हैं। दुनिया का सबसे बड़ा युवाओं का आंदोलन करना हमने जयप्रकाश नारायण से सीखा है, हम उस बिहार के वासी हैं। हमने गौतम बुद्ध को ज्ञान दिया, गौतम बुद्ध जो है बिहार में आए, गया में तब ज्ञान की प्राप्ति हुई उन्हें। महावीर हमारे बिहार में पैदा हुए हैं। गांधी आए तो हमने महात्मा बनाया, लौह कुश की जन्मभूमि है। वाल्मीकि ने रामायण रच दिया, माँ सीता का जन्मभूमि है। और उस बिहार को किसने बर्बाद किया?